बना रहे हैं जी टिक्का बिरयानी। चिकन अभी पाता है जनाब अच्छी तरह एक कप तकरीबन सिरका पाया पावे असी मसाले 2 चम्मच पावे असी जनाब लाल मिर्च 2 चम्मच पावे असी नमक 1 चम्मच पावे असी हल्दी का 1 चम्मच पावे सुक्का धनिया जीरे का 1 चम्मच पावे असी गर्म मसाला पीसा हुआ पावे लसन 3 चम्मच तकरीबन थोड़ी जी पावे असी दही अद्धा पाइया तकरीबन 1 चम्मच पावे असी फूड कलर करांगे इन्हें मिक्स अभी करता है मिक्स हम ढक्कन दे के रख छड़ देने आप तेज रखी हुई है थोड़ा जहा पानी छड़ जाएगा उन तो बाद करा दम चलावे जब पानी खुश्क हो जाएगा थोड़ा ज़्यादा पतीले कर लिए चलो जी 6 किलो चावल बना रहे हैं असी चावल असी पाते पत्थल दे विच हुण इहनूं भिगो के रखने आ हथ मार देने उहदे तो बाद इहनूं पानी चलन देने 5-7 मिनट क्योंकि जी मैल शैल निकल जाए। आज बिरयानी की अभी गार्निश तैयार कर रहे हैं हरी मिर्चा पाती आलू बुखारा अदरक पाया
चिकन साड़ा हो गया तैयार। हम हल्का देवांगे धुआं। जी असी हम चावल बनाने शुरू कर दिते हैं। चिकन साड़ा तैयार हो गया सी, दम ते पिया है। जी असी 1.5 लीटर पा दिता ऑयल, आधा लीटर पाता बोतल। पाने अदरक लहसुन का पेस्ट, करेंगे चावल। ऐसे मसाले बना रहे हैं गरम में 6 चम्मच और 6 चम्मच नमक पाने हैं। 4 5 6 इन थले पाना थी गरम मसाले साबत, जलवित्री 8-10 पीस कुटे हुए हैं चंगे देसी दौरी के। दालचीनी हैगी, बादे पताई हैगी, वड्डी इलाची हैगी है। 8-10 पीस पाने हैं छोटी इलाची। और ऐड कर रहे हैं पहले पानी। ऐसा 2.5 किलो का होगा। तो अभी पाया 8 लीटर पानी पा गरम मसाले पावे तो साबत एक चम्मच पा के पाऊंगा स्पैर जीरा। पानी उबलने वास्ते रख दें, उस बाद इंतजार करने उबलन का।
चावल भी साढ़े तकरीबन 40 मिनट हो गए बस ये तैयार है। पानी बंदा है नाल ही चावल पा देने कौन ढेड़ा वफा कर गया ना पानी बन गया होगा चावल चावल अभी पाते हैं चेक करने का नमक थोड़ा घट है 1.5 चम्मच नमक और पाने 7.5 नमक हो गया काफ़ी इन्ना बिल्कुल पानी खुश करके दम लावे पानी गार्निश फिर पाने 2 पैकेट बिरयानी मसाले दे दम 20-25 मिनट का वो चावल साढ़े तकरीबन थोड़े भी कमी है चावल साढ़े तैयार हो गए बिल्कुल 5 मिनट तक आप छड़ने भाप सब निकल जाए उसके बाद रंग राज करेंगे लाना लाने रंग दो मिनट छोड़ देने है उसके बाद करेंगे मिक्स
देखो आ रखी है डिशा खराब हो गई